फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए एडी टेक्नो चैनल को और दबाइए बेल आइकन सबसे पहले हमारी लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए। Hello and welcome back friends to my YouTube channel AD Techno. So here is the classic 350 BS4 model. Today we will discuss about the exhaust sound of BS4 model 2017. जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि BS3 के मुकाबले BS4 मॉडल की साउंड साइलेंसर की बहुत ही कम कर दी गई है, जिसका रीज़न एक है कि इसके अंदर फ़िल्टर ऐड कर दिए गए हैं। इसके अंदर आपको एक फ़िल्टर तो साइलेंसर में यहाँ मिलता है इस जगह, और दो फिल्टर्स आपको बैंड पाइप के अंदर मिलते हैं। तो जैसे कि फ्रेंड्स आई विल शो यू, ये देखिए फ्रेंड्स, इसके बिल्कुल एंड पे एक फ़िल्टर अगर आपको नज़र आ रहा हो तो मुझे यहाँ से साफ दिख रहा है कि इसके एंड पे एक फ़िल्टर लगाया गया है जो कि यहाँ है इस पोजीशन पे, जिसकी वजह से जो आवाज़ है वो काफ़ी दबी दबी आती है इसकी। इसका एक अल्टरनेट तो ये है कि आप अपना साइलेंसर चेंज करवा दीजिए। अगर आप साइलेंसर चेंज करवाते हैं तो इसमें फिर ऐसी कोई प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं रहती। मैं अगली वीडियो में मैं आपको साइलेंसर चेंज करवा के भी जो इसकी साउंड होगी वो दिखाऊंगा। सो लेट्स स्टार्ट द बाइक। ये देखिए फ्रेंड्स, हियर इज़ द एग्जॉस्ट साउंड ऑफ BS4 मॉडल 2017। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये थी एग्जॉस्ट साइलेंसर की साउंड BS4 मॉडल 2017। और आप मेरी पिछली वीडियो में इसकी प्री डिलीवरी वगैरह चेकआउट्स वगैरह देख सकते हैं अगर आप चाहें तो। और अगर आप अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाएं ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो पोस्ट करते हैं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आप हमारी एक भी वीडियो मिस ना करें। तो फ्रेंड्स, अगली वीडियो में इससे रिलेटेड और न्यूज़ होगी, कैसे आप अपने साइलेंसर की साउंड इंक्रीज़ कर सकते हैं, क्या इसकी डिसएडवांटेजेस हैं, एडवांटेजेस हैं। सो आई होप यू लाइक द वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सो थैंक यू सो मच फ्रेंड्स, लेट्स मीट आफ्टर फ्यू डेज़। थैंक यू।